बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इब्तदाए गर्मी दा सरदार ठीक होने वाला है। तो ये पहली दफ़ा हमारे पास ये पंखा आया है। तो इसके क्या थे, इसके बेरिंग ख़राब थे। ये सामने बेरिंग है, ये देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जनाब, खैरियत है? मैं हूं मोहम्मद हुसैन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल शाजी सोलर सिस्टम। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मज़ीद वीडियो देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं, आपको न्यू वीडियो मिलती रहेगी। तो हमारे पास जो पंखा आया है, हमने इसको स्टार्ट किया है खोलना। ये पंखा खोला हुआ है, छत वाला पंखा है, सीलिंग फ़ैन है। इसकी जो सेटिंग करनी है वो कर रहे हैं। ये सामने देखें, ये बेरिंग ख़राब बेरिंग था, ये हमने निकाला है। तो दूसरा ये ख़राब बेरिंग था, क्योंकि ये स्टार्टिंग शुरू हो रही है गर्मियों की। तो ये इसका मैग्नेट है, यहाँ से देखें इसके मैग्नेट को, ये मैग्नेट है। और अभी जो है ना पंखे को हमने खोला हुआ है, इसको खोल के हम बनाएंगे। तो सर्किट जो अंदर आपको नज़र आ रहा है वो भी हमने इसका डाला है, न्यू सर्किट डाला है। इंशाल्लाह इसको हम फिट करेंगे, फिट करके दिखाएंगे आपको। अभी जो है हम इंशाल्लाह पंखे को फिट करेंगे। इसका बेरिंग जो है ना ये भी न्यू डाला है और ये भी न्यू डाला है। तो अभी इसको फिट करते हैं, फिट करके हम आपको दिखा देते हैं। थोड़ा ऊंचा झल पखे दुखते आ वैसी। तो इसकी फिटिंग जो है वो करते हैं हम, बेरिंग की फिटिंग। बेरिंग फिट करके हम आपको दिखा देते हैं। नीचे वाला बेरिंग जो है हमने वो उसका लगा दिया है। अभी जो है हम इंशाल्लाह मैग्नेट लगाएंगे। हैं, हाँ, पक्के तरफ ये। तो ये इसका मैग्नेट है, मैग्नेट भी हमने डाल दिया अंदर। ये देखें बिल्कुल चाल, ज़बरदस्त चाल हो गई है। मैग्नेट लगा दिया। मैग्नेट के बाद जो ये फड़का है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो ये भी ऊपर लगा रहे हैं हम। ये देखें, इसके काबले जो है ना वो हम बराबर करेंगे। रोके पंखे को देखें, तो ये हमने इसका ऊपर वाला हिस्सा जो है ना हमने चढ़ा दिया है। अभी इसको फिक्स कर दिया है। तो ये काबले लगाएंगे इसके, ये देखें सामने, और ये भी लगा देंगे। अब ये भी निकाल देंगे। अब इसकी सेटिंग जो है ना अपनी जगह पे आ गई है। अभी हम इसको भी टाइट करेंगे, सब काबलों को टाइट कर देंगे। ये भी टाइट हो गया। अब ये भी टाइट कर रहे हैं। इधर थोड़ा रोक देती कर, ये हमने स्टार्ट कर, ये भी हमने फिट कर दिया। अब देखें पंखे की आवाज़ ख़त्म हो गई है। अभी इसका जो ये सिस्टम है हम ये लगाएंगे। अभी आपको चला के दिखा देते हैं कि ये क्या हमारा रिज़ल्ट देगा। ये नट इसके अपने लग गए हैं, लॉक वगैरह वो भी करेंगे। ये सामने लॉक दिखाएं इनको। ये काबला जो है ना ये ख़राब हो जाता है, बाज़ औक़ात ये जो है ना टूट जाता है, या कभी इसका लॉक नहीं होता। लॉक जो है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से ये काबला कट जाता है, इस काबले का आप लोगों ने ख़ास ख्याल रखना है। तो ये लॉक है, इसका ये लॉक होना ज़रूरी है। ये देखें मैंने इसको लगा दिया है लॉक को। अभी इसको ऐसे कर देंगे तो ये काबला बाहर नहीं जाएगा। अभी जो है ना दूसरे काबले को हम लगाते हैं। तो ये सामने देखें, मैं इसको टाइट कर रहा हूँ। भले हाथ से कर दें, लेकिन लॉक इसको करना ज़रूरी है। तो इस काबले को भी आपने जांच कर देखना है कि कहीं ये टूटा हुआ ना हो, कि पंखा छत से नीचे घिरे नहीं। तो ये लॉक जो है ना ये इस साइड पे मैंने लगा दिया है। ये हाथ से भी हो जाता है, ये हाथ से भी हो जाता है। तो अभी जो है मैं इसकी स्टार्टिंग करता हूँ चलाने के लिए। तो ये तारे हैं, सफ़ेद रंग की तार जो है हमने ये जमा को रखी हुई है। थोड़ा और करें, ये सामने सफ़ेद कलर की तार आपको नज़र आ रही होगी, तो ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैं इसको स्टार्ट कर रहा हूँ। ये अभी स्टार्टिंग शुरू हो रही है पंखे की। तो बेहतरीन इसकी आवाज़ जो है ना वो भी ख़त्म हो गई है, क्योंकि हमने ये दो बेरिंग थे, दोनों हमने चेंज किए हैं। थोड़ा मेरे ऊपर मोबाइल को, ये दो बेरिंग जो थे ये हमने चेंज कर दिए हैं। ठीक है, ओके। तो पंखे को देखें, हाँ इनको तो नहीं तो ख्याल रखना।
इधर सिर आना रहा है। अच्छा, अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई और लाइक करना है, कमेंट करना है तो पक्का हमने जोड़ दिया, क्योंकि गर्मियों का सरदार अभी शुरू हो गया काम।